मशीन आज मेरा छोटा मशीन जो है बिगड़ गया है। उसको जो है मशीनिंग जो बनाते हैं उनको बुला कर लाया, तो उन्होंने बताया कि ये इसके ऊपर जो स्लाइडिंग चलता है इसके ऊपर वो जो है वो घिस गया है, वो इसमें आकर टच हो जाता है। तो इसको वो बनाने के लिए अभी उसको भी शेपिंग में दिए हैं। उसके बाद फिर अभी वो आएंगे, फिर अभी शेपिंग करेंगे, फिर अपने इसको लगाएंगे। अभी इसमें 2 दिन बता रहा है कि मेरा 2 दिन तक काम रुकेगा। बहुत सारे काम हैं यार इसको करने के लिए, तो काम जो है रुक जाएगी। उनकी पूरी व्यवस्था जो है